नमस्कार दोस्तों, द ग्रे इंडिया चैनल में सबका स्वागत है। तो जिन लोगों ने अभी तक ग्रे इंडिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से ग्रे इंडिया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है, जो बेस्ट पीसी के बारे में बता रहा हूं, जो बजट के अंदर है आपके वीडियो एडिटिंग के लिए, और वो भी फुल 4K एडिटिंग के लिए जो पीसी है, मैं आपके बजट के अंदर बता रहा हूँ कि आप कौन सा असेंबल करा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा आता है मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, इसका बॉक्स भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं कि जो ये बॉक्स है MSI Z370A Pro। तो जो ये मदरबोर्ड है स्पेशल 8th जनरेशन के लिए बना गया है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी पावरफुल मदरबोर्ड है 8th जनरेशन के लिए। इसकी हाई फ्रिक्वेंसी है इसके अंदर, मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके अंदर जो है कि 2 PCI स्लॉट दिए गए हैं, एक आपको मेटल में मिलेगा, सिल्वर में मिलेगा, और दूसरा आपको नॉर्मल मिलेगा। हाई फ्रिक्वेंसी का ये मेटल का है और दूसरा लो है नॉर्मल में। मतलब इसका मदरबोर्ड है काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसके 4 स्लॉट दिए गए रैम्स के, और 64 GB तक ये सपोर्ट, मतलब जो नॉर्मल है इसकी फ्रिक्वेंसी, तो वो इसे सपोर्ट करता है 64 GB तक। जो इसके ग्राफिक कार्ड है, ग्राफिक कार्ड हर तरह का मल्टीपल ग्राफिक कार्ड यूज़ हो सकते हैं इसके ऊपर। DDR4 जो इसका मदरबोर्ड है, DDR4 रैम सपोर्ट करता है, DDR4 बूस्ट। तो इसके अंदर जो कंपोनेंट है हाई क्वालिटी के है, और इसके मदरबोर्ड के जो केबल्स लगती हैं VGA है। जो यहाँ पे VGA पोर्ट दिया गया है, मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि PC घुमाऊंगा थोड़ा प्रॉब्लम भी हो जाएगी। तो VGA है, DVI है, और इसके HDMI पोर्ट दिया गया है। और जो इसके USB भी काफ़ी दी गई हैं। DVI, VGA और HDMI पोर्ट दिए गए हैं, आप कोई भी इनमें से यूज़ कर सकते हैं। अगर हाँ, एक दोस्तों बात बताना चाहता हूँ कि जब भी हमारे मदरबोर्ड, आपका कोई भी मदरबोर्ड है, जब उसके ऊपर कोई ग्राफिक कार्ड लग जाता है तो हमेशा जो डिस्प्ले का मतलब सिग्नल आते हैं, हमेशा वो ग्राफिक कार्ड से ही आते हैं। जहाँ ग्राफिक कार्ड में ऑप्शन दिए होते हैं DVA और HDMI, और काफ़ी लोगों को दिक्कत आती है कि वो ग्राफिक कार्ड लगाने के बाद जो उसका केबल है वो फिर भी मदरबोर्ड के अंदर लगाते हैं। मदरबोर्ड के अंदर नहीं लगेगा, वो ग्राफिक कार्ड के अंदर लगेगा। शॉर्टकट नंबर है इसका जो मदरबोर्ड का, जो प्रोसेसर का, वो है 1151। जो 1152 जो इसका शॉर्टकट नंबर है, यहाँ पे लिखा होगा, इसके ऊपर भी लिखा है, जो मैं प्रोसेसर के ऊपर भी लिखा हुआ है, तो देख सकते हैं LAG शॉर्टकट नंबर दिया गया है 1152 1151। तो इसके बारे में, मदरबोर्ड के बारे में इतना ही बताऊंगा। आप मार्केट के अंदर इसका जो प्राइस है 11,500-12 हज़ार का ये आपको मदरबोर्ड मिल जाएगा। तो चलिए इसके बाद हम बात करते हैं प्रोसेसर की। i5 है, 8th जनरेशन है। इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे कि पहले भी बताया मैंने आपको, इसके अंदर 6 कोर और 6 थ्रेड है, और ये 2.8 गीगाहर्ट्ज़ है क्लॉक स्पीड इसकी है। और जो मैक्सिमम टर्बो है इसके अंदर, जो 4 गीगाहर्ट्ज़ का है, और इंटेल के खुद के ग्राफिक्स होते हैं। तो जो इसका ग्राफिक्स है वो है UHD ग्राफिक्स 630। जो ग्राफिक्स इसके अंदर दिए गए, जो शॉर्टकट नंबर है इसका, जो मतलब मदरबोर्ड जिसके अंदर लगता है ये, वो है 1151 जो शॉर्टकट नंबर है। और 9 MB कैश और L3 कैश है इसके अंदर। तो जो DDR4 रैम है, डुअल चैनल मेमोरी है, और इसके अंदर जो आपको पहले बताया कि फुल 4K एडिटिंग हो सकती है। बड़ा अच्छा प्रोसेसर है, और 3 इयर्स की इसकी वारंटी है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा सा पावर सप्लाई के बारे में आपको बता देता हूं। जैसे कि तो हम पावर सप्लाई की बात करते हैं। 350 वाट की जो पावर सप्लाई नॉर्मल लगी है कूलर मास्टर की, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है, और ये आपको 2500 की मिल जाएगी मार्केट के अंदर से। काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई है कूलर मास्टर की। तो आप दोस्तों, नॉर्मल पावर सप्लाई से ये 10 गुना अच्छी होती है, क्योंकि आप इसके अंदर काफ़ी लोड ये सहन कर लेती है। इसके ऊपर जो 450 वाट, 600 वाट, 650 वाट की पावर सप्लाई तक भी आती हैं, और उससे ऊपर भी आती हैं। तो इतनी हमें चाहिए नहीं, जितनी चाहिए उसके हिसाब से ये काफ़ी हमारे अच्छी पावर सप्लाई है। जो इसके अंदर हार्ड ड्राइव यूज़ की गई है, SSD हार्ड ड्राइव यूज़ की गई है, वो 125 GB की है, 125 GB की यूज़ की गई है। इससे ऊपर जो 250 GB तक की भी आती है। आप इसके अंदर जो हार्ड ड्राइव है, आप 125 GB तक यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ विंडो के लिए, सॉफ्टवेयर्स के लिए। तो काफ़ी अच्छी हार्ड ड्राइव है इसके अंदर अभी फिट की गई है। जो इसके WD की जो ग्रीन हार्ड ड्राइव लगी गई है, जो इसके अंदर रैम लगी है DDR4 है। और जो दोस्तों ये फ़ैन लगा हुआ है,
ये हमारे प्रोसेसर के साथ में ही आता है फ़ैन। अगर आप इसे चेंज करवाना चाहते हैं RGB फ़ैन भी यूज़ कर सकते हैं, रेड ग्रीन ब्लू मतलब जो लाइटिंग होती है। और SSD हार्ड डिस्क भी लगवाना ज़रूरी है अगर आप हाई स्पीड चाहते हैं। तो दोस्तों ये जो सिस्टम था, और इसके अंदर जो आप अगर DVD राइटर लगाना चाहते हैं वो भी लगा सकते हैं, अगर नहीं लगाना चाहते तो वो तो चल जाएगा वो भी। तो दोस्तों ये छोटा सा PC है जो DDR4 रैम है। आपको इसका जो पैकेज भी दिखा देता हूँ। जो DDR4 अडाटा का है ये, तो ये DDR4M 2400 जो इसका सीरीज़ है, उस सीरीज़ के 4 डेस्कटॉप के लिए। तो ये तो नॉर्मल है जो मार्केट के अंदर चलती है। आप क्रोशियर की भी ले सकते हैं, वो थोड़ी इससे कॉस्टली होती है दोस्तों, अच्छी होती है और कॉस्टली होती है। और ये भी कोई माड़ी रैम नहीं है, बहुत अच्छी रैम है ये, तो आप ये भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्रोशियर वगैरह की भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी अच्छी रैम है। तो दोस्तों आज के जो टॉपिक था हमारा ये PC के ऊपर था। ये जो PC आपका पूरा 40,000 के अंदर ये आपका पूरा ये बिल्ट हो सकता है PC, बड़ा अच्छा है। अगर इसके अलावा आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है ग्राफिक कार्ड। अगर आप अगर कोई हाई लेवल का ही काम कर सकते हैं, आप कोई 3D या आफ्टर इफेक्ट या प्रीमियर प्रो यूज़ करते हैं, तो आप 2 GB तक का ग्राफिक कार्ड यूज़ कर सकते हैं कि वो भी बेस्ट है आपके लिए। इससे ऊपर अगर आप चाहते हैं 4 GB तक का भी लगा सकते हैं, लेकिन जो हमें रिक्वायरमेंट है, हम जितना काम करते हैं 2 GB तक का ग्राफिक कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। जो इसके अंदर आपको ये 40,000 तक का मिल जाएगा ये मार्केट के अंदर से, जो भी इसकी एक्सेसरी है। तो दोस्तों इसके अलावा इसके अंदर और कुछ नहीं लगा हो। जो रैम है आपको कम से कम, अगर आप 2018 या 18 प्रीमियर प्रो या कोई हाई लेवल का नया वर्जन यूज़ कर रहे हैं, तो आपको कम से कम 16 GB तक रैम चाहिए। अभी इसमें कम लगी हुई है, अभी इसके अंदर जो 8 GB रैम लगी हुई है, आपको 16 GB कम से कम रैम चाहिए, क्योंकि जो रेंडरिंग के वक्त 13 से 14 GB तो वो खुद ले जाता है रेंडर टाइम, रैम हमारी यूज़ होती है हमारी। तो इसके अलावा आप 16 GB तक रैम यूज़ करनी है। तो ये जो कूलर मास्टर की कैबिनेट है, काफ़ी हाई जो इसकी मतलब क्वालिटी है, ये बड़ी अच्छी क्वालिटी है कूलर मास्टर की कैबिनेट। ये इसका प्राइस भी मैं आपको बता देता हूँ, ये मार्केट में 2500 की मिल जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो ग्रे इंडिया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मैं चाहता हूँ कि इससे भी अच्छे आपके लिए ट्यूटोरियल्स और वीडियो लेके आऊँ, कि इसी तरह मैं आपको बताता रहूँ। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।